ويلكم باك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دي جريت فيوز. حسب المعمول جود مورنينج جود ايفنينج جود نايت اور تمام دنیا کو اپنے میزبان یعقوب جاوید کمیانہ کی طرف سے بیسٹ ویشز. السلام علیکم کہہ دیا, خیریت آپ کی پوچھ لیتے ہیں, کیسے ہیں؟ آج فرسٹ آف مئی ہے. ہم فرسٹ آف مئی کے بارے میں پہلے بھی بتا چکے ہیں, لیکن ہمیں جنہوں نے اب جوائن کیا ہے لائیو ود وائی جے کے میانہ میں, ان کو ہم یاد دہانی ان کو ہم یہ یاد کروا دیتے ہیں کہ یہ دن ہے کیا. سب کہتے ہیں جی فرسٹ مئی آ گیا, چھٹی چھٹی, یکم مئی چھٹی. یکم مئی کے پیچھے ایک خونی داستان ہے, بلڈ شیڈنگ ہے. اور کہاں ہوئی؟ یعنی دنیا میں جو دنیا کرہ ارض پہ جو سب سے بڑا ظلم ہوا, وہ جس جو چیمپئن ہے جمہوریت کا, جو جس کی عدلیہ بڑی کانکریٹ ہے, بڑے فیصلے دیتی ہے, لیکن نہ جانے اس وقت اس ملک کی عدلیہ کہاں تھی, اس ملک کا ضمیر کہاں تھا جو سب سے پہلے مزدوروں پہ ظلم ہوا, وہ امریکہ کے شہر شکاگو میں ہوا. مزدور بیچارے اس وقت کے جس حال میں تھے, انہوں نے کوئی ڈیمونسٹریشن کی, جلوس نکالا. کیا ڈیمانڈز تھی اس کی تفصیل میں ہم نہیں جاتے, لیکن جمہوریت کے چیمپئن, دنیا میں انسانی حقوق کے چیمپئن امریکہ کے اس وقت کے حکمرانوں نے ان معصوم لوگوں کے اوپر گولیاں برسا دیں جو صرف کیا مانگ رہے ہوں گے, آٹا روٹی. مزدور کے جو اوقات ہیں ان میں کوئی آگے پیچھے کی بات کر رہے ہوں گے, اور انہوں نے کیا کوئی بنگلہ تو نہیں الاٹ کرانا ہوگا, کوئی زمینیں تو الاٹ نہیں کرانی ہوگی. ان کی ننی سی معصوم سی خواہشات ان کو کچل دیا, خون میں بہا دیا, خون میں نہلا دیا مزدوروں کو. اور اس دن غالباً یکم مئی تھا. یقیناً اگر یہ یکم مئی سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, مورن کیا جاتا ہے, اس کے اوپر نوحہ کنا ہوتی ہے دنیا, ماتم زدہ ہوتی دنیا, تو یقیناً یہ آج کا منحوس دن فرسٹ مئی ہوگا. اور پھر یہ فرسٹ مئی جو ہے قلم کا ٹیکا بن گیا امریکی حکمرانوں کے لیے, اور آج ان کو پتہ نہیں شرم بھی آتی ہوگی کہ نہیں آتی ہوگی, لیکن اس کے بعد تو پھر کئی مئی آئے, کئی فرسٹ مئی آئے, کئی جون آئے, کئی جولائی آئی, کئی اگست آئے, کئی دن آئے. ہر دن خون آشام تھا, ہر رات کیا ذکر کریں. کیا افغانستان میں فرسٹ مئی نہیں تھا؟ کیا عراق میں فرسٹ مئی نہیں ہوا؟ کیا لیبیا میں نہیں ہوا؟ کہاں کہاں مسلمانوں کے اوپر کئی مئی آئے اور کئی ظلم کے پہاڑ توڑ دیے گئے. پھر اسی امریکہ بہادر نے جو آج چیمپئن بنتا ہے, ذرا چھوٹی سی بات ہوتی ہے تو بم برساری ڈیزی بموں سے انسانوں کے جسم کاٹ دیتا ہے, راک کر دیتا ہے, بستیاں راک کر دیتا ہے. پھر اس نے مئی سے بھی زیادہ خون میں نہلا دیا جیپنیز کو, وہاں ایٹم بم مار دیا, انسان جلا دیے جو آج تک وہاں گھاس تک نہیں اگتی, نسلیں بانجھ ہو گئی. تو آج کا دن ہم لمبی آپ کو دکھوں کی داستان نہیں سناتے, لیکن یہ چونکہ آج یکم مئی ہے اور مئی کو پھر اس طرح کا فسٹ اور ملعون ڈے قرار دے دیا گیا کہ آج مزدور بیچارے نکلے ہوئے ہیں, تو آئیے ہم آپ کو اپنے ملک میں بھی ذرا محنت کشوں کے ساتھ ہونے والا جو ظلم ہے اس کا جو ہماری ہوش میں آغاز ہوا وہ ہم آپ کو شیئر کرواتے ہیں. وہ بڑا افسوسناک ہے, پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز میں تک کوئی 76 کا اینڈ ہوگا کیونکہ ہم بالکل نئے آئے تھے, یا 77 کا شروع ہوگا کیونکہ 77 کے بعد تو پھر پھٹو صاحب کی حکومت ہی چلی گئی, میرے عزیز صاحب متنو ہو گیا, لیکن یہ ایرا جو ہے وہ پھٹو صاحب کا ہے. یہ بچے جو ہیں بالکل, وہ بہت بڑا انسان تھا, وہ عدالتی حکم کے مطابق بھٹو صاحب کو سزائے موت ہوئی, وہ تاریخ اس کو نہیں مان رہی. مورخ یہ بتائیں گے کہ ایک دن اچانک جو پیاسی جماعت تھی, یونین تھی, سی بی اے تھی, اس کے لیڈران کو اچانک ایک کوئی سیکشن لگایا گیا اور ڈیوٹی پہ موجود
आज भी वो लोग हयात हैं जो मेरी इस बात को सेकंड करेंगे, जनाबे मोहतरम इजहार साहब सलामत हैं और बेशुमार लोग हयात हैं। अभी शिकार भुट्टो साहब की हुकूमत में ड्यूटियों से गिरफ्तार हुए, उस वक्त भुट्टो साहब की हुकूमत थी और प्यासी सीबीए पर से इकतदार थी और उस पे बैन जब लगाया गया, ये 80 से पहले है, इसको मिक्स नहीं करना, क्योंकि मुझे तो याद है 14 अप्रैल 1976 को मैं पीआई का हिस्सा बना, 98 में मैं फिर मीडिया में भी मालिक ने कलम किया, मैंने ऑफिशियली परमिशन ले ली थी, फिर अब 20 से 21 साल मीडिया में हो गए और ये में तो फिर पूरे 35 साल 3 महीने के बाद, तो 35 साल बड़ा अरसा होता है, तो ये सारी तारीख का मैं हिस्सा हूँ। और वो जो मलिक साहब थे उनको भी निकाल, बहुत सो को निकाल दिया, फिर गिरफ्तार कर लिया गया। फिर उसके बाद और बेशुमार चीजें हैं, फिर जिया साहब का मार्शल जब आया तो फिर जो हश्र हुआ, फिर इन पीआई के मजदूरों के ऊपर पहाड़ टूट गया। लेकिन जो मेरे सामने एक और बड़ा हादसा हुआ वो जनाब जून 2011 से पहले, तो एजाज अरुण साहब की एक ही ख्वाहिश रही और वो दो दफा पूरी हुई, लेकिन जरदारी साहब ने जब दोबारा लगाया तो उस वक्त इजाज अरुण, कैप्टन इजाज अरुण ने कोई टर्किश एयरलाइन के साथ पैकेज किया और कोड शेयरिंग, साथ मिलके चलना कोड शेयरिंग कहते हैं, एविएटर्स जो दोस्त हैं वो जानते होंगे और बाकी जो नॉन एविएटर्स हैं उनके लिए मैं बता दूं, कोड शेयरिंग है दो एयरलाइनों का मिलाप होना और यहाँ से पैसेंजर उठाना उधर। तो मैं यही कह रहा हूँ कि इजाज अरुण साहब को कहीं से कहा गया होगा कि टर्किश एयरलाइन या किसी एयरलाइन के साथ, उन्होंने टर्किश एयरलाइन के साथ डील की और जब मामला बढ़ा तो फिर मैंने भी उस पर मुखालफत की, मैं शिफ्ट स्टेशन मैनेजर था, मैं उसमें डेमो में शामिल हुआ, लेकिन क्या जुल्म हुआ कि कराची में, सुन लो मेरे दोस्तों, पीआईए के दोस्तों, एविएशन के दोस्तों, तमाम सुन लो, आप हयात हैं और आप उस में शामिल थे जो जॉइंट एक्शन कमेटी बनी जिसमें तमाम लोग थे, ग्राउंड के थे, फ्लाइट सर्विसेज थे, कप्तान थे, इंजीनियरिंग थी, तमाम वो डिमोस्ट्रेट कर रहे थे, एजिटेट कर रहे थे कि हमें ये मंजूर नहीं कि यहाँ से हमारे पैसेंजर इस्तांबुल जाएं या कहीं जाएं और वहां से वो उनको फिर ऐसे ही है जैसे किसी कोई जेब कुतरा यहाँ से बैठता है और उसको जेब नहीं काट सकता और फिर वो जाके अनारकली में अगले जेब कुतरे को दे देता है। एनीवे ये बड़ी दुख भरी दास्तान थी, वहां एजिटेशन हुआ, तमाम जगह पे एजिटेशन हुआ, जरदारी साहब ने कैप्टन इजाज है उनको फिटे मुंह भी नहीं कहा, लोग नारे लगा रहे थे, लेकिन जुल्म की दास्तान ये तारीख में रकम की गई कि कप्तानों के कराची में सिंध गवर्नमेंट में सरदारी साहब की गवर्नमेंट थी, इजाज हरून मैनेजिंग डायरेक्टर, कैप्टन इजाज हरून मैनेजिंग डायरेक्टर थे, उन्होंने नहीं छोड़ा, तबाही होती रही, जलील होते रहे, रुस्वा होते रहे, नारे लगते रहे, कप्तानों के जो एजिटेशन कर रहे थे सर फट गए, इंजीनियर्स के सर फट गए, बुरा हाल हो गया। और लेकिन जरदारी साहब ने अपने यार को, एक जरदारी सब पे भारी, उन्होंने कैप्टन इजाज हरून को नहीं निकाला, लेकिन खुदा भला करे, नुकसान बहुत हुआ, हम देर कर देते हैं, नुकसान बहुत हुआ, बड़ा जुल्म हो गया, बड़ा जुल्म ये हुआ कि हमारी कोलीग्स एयर होस्टें, ग्राउंड होस्टें, वो सर पे कफन बांध के निकली, जिसमें मैं आपको आज बता दूं कि मुझे ये बताएं कि न्यूयॉर्क का सेक्टर जो पिछले 50 साल तक हम चलाते रहे, दुनिया में तमाम सेक्टर चलाते रहे, वो हम, हमारे बड़ों ने, हमारे एयर मार्शल नूर खान जैसे लोगों ने, बड़े मैनेजिंग डायरेक्टरों ने, आरफ अब्बासी जैसे बंदों ने, असगर खान जैसे ग्रेट लोगों ने वो रूट कैसे हासिल किए होंगे? फिर लंदन का रूट, डेमेस्कस, न जाने कौन कौन से, तो ये फैसला हुआ इजाज अरुण साहब के ये ख्वाहिश कि ये दे दिया जाए। इसके इजाज अरुण, कैप्टन इजाज अरुण से हटके भी आपको बताऊं, हमारे दुबई से मास्को बड़ा जबरदस्त रूट था, वो बेच दिया जालमों ने कोरियों के हिसाब से। हम जब छोटे थे तो उस वक्त जब साहिवाल में रहते थे तो ग्रेट व्यूअर्स, हमें बताया जाता था कि एक ट्रांसपोर्ट चलती है नजीर अनायतुल्ला एंड कंपनी, साहिवाल रहते थे, तो ये उस वक्त बताया गया कि नजीर अनायतुल्ला वाले क्या करते हैं, वो रेलवे के जो बड़े अफसरान हैं उनके साथ साजबाज करके, गड़बड़ घोटाला करके जो ट्रेन के रूट्स हैं उनको वो कैप्चर कर लेते हैं, यानी ट्रेन बाद में जाए, बस पहले निकले, और ट्रेनें फ्लॉप करने के लिए माफिया क्या क्या करता है। यही हमारे साथ जब शाहीन एयरलाइन बनी तो
उसके पीआई को डैमेज करने के लिए एक सर्कुलर दे दिया गया कि जनाब इनको हर चीज दे दी जाएगी, यानी हमारा पीआई का जहाज खड़ा रहेगा और टग मास्टर जो है वो शाइन एयरलाइन को दे दिया जाएगा, इसलिए उस वक्त एयरफोर्स रन कर रही थी। एनीवे, इससे हटके बात हो रही है कि हमारे मेहनत कशों के साथ क्या जुल्म हुआ, क्या बर्बरियत हुई कि 76 में तो मैं लाइव कर रहा हूं, अगर कोई इसको रिफ्यूट करना चाहे मेरी बात को तो प्लीज कॉल अस, लेकिन अगर वो उस वक्त के मेरे साथी इस वक्त मेरा प्रोग्राम सुन रहे हैं तो ये सेकंड करेंगे कि लाहौर में हमारे सामने गिरफ्तारियां हुई, हथकड़ियां सामने लगा दी गई और वो बेचारे अब दुनिया से भी चले गए, कई लोग तो गिरफ्तार कर लिए गए, बल्कि अफजल चौधरी साहब सियासी के प्यासी के बड़े खटपैंट लीडर थे वो हयात हैं, मेरे साथ रबते में है, वो मेरा प्रोग्राम सुन रहे होंगे, सलाउद्दीन भट्ट हयात हैं वो प्रोग्राम सुन रहे होंगे, हम जूनियर थे, ये प्यासी के खटपैंच थे, हमें यूनियनबाजी का पता भी नहीं था, ये हमारे से शफकत करते थे, लेकिन ये गिरफ्तार कर लिए गए और भुट्टो साहब ने गिरफ्तार किए, भुट्टो साहब की हुकूमत में ये लोग ड्यूटियों पे हथकड़ियां लगा के इनको लेके गई पुलिस, और जियाल साहब ने तो आखिर ही कर दी, 5,000 मुलाजमीन निकाल दिए गए जो नाबीने हो गए, लेकिन फिर क्रेडिट जाता है जब बेनजीर साहबा दोबारा तशरीफ लाई 88 में तो उन्होंने सब बहाल कर दिए। उस दौरान जितना नुकसान हुआ कि उस वक्त तनख्वाही भी थोड़ी थी और यूनियन के लीडर तो सारे जिया साहब ने बंद कर दिए थे, वो 90 दिन के लिए आए थे, फिर उन्होंने ऐसा इस्लाम नाफिज किया कि पीआईए का हशर कर दिया और पीआईए में फिर आईबी से लोग लगा दिए और मुख्तलिफ एजेंसियों से लोग बड़े टॉप पोस्टों में लगा दिए, बड़े बड़े पैसों में लगा दिए, कोई विजिलेंस में इजाज आ गया, कोई काजी आ गया, कोई फलां आ गया और इदारा तबाह हो गया। कमाल एयरलाइन थी, बा कमाल एयरलाइन थी, यानी जुल्म की इंतहा देखें कि पीए के मेहनत कश को क्रश कर दिया MLR 52 से, लेकिन क्रेडिट गोज टू बेनजीर साहिबा और उन्होंने बहाल किए, एक ट्रिब्यूनल बुला दिया और जो सिर्फ बुलाता था, अब वो अच्छा ये क्रेडिट भी कमाल है, आई सलूट, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं पीए में था लेकिन जो मेरे साथी निकल गए थे उनके साथ बड़ा जुल्म हुआ, लेकिन बेनजीर साहबा की हुकूमत ने आते क्या किया, अच्छी बात कहनी चाहिए, शक्लों को पसंद नहीं करना चाहिए, मुअर्रिख की जो किताब लिखी तारीख है उसको पढ़ना चाहिए, लेकिन मैं तो उसका हिस्सा हूं, तो जनाब बेनजीर की हुकूमत ने ये नहीं देखा कि कोई काला है पीला है किस जमात से है, प्यासी से है, यूपीए से है, पीपल्स यूनिटी से है, फलां से है, फलां से, नो, उन्होंने देखा, निकाल दिया है और बहाल कर दिया, लेकिन उसके दौरान जो जुल्म हुआ उस बात हो रही है मजदूर दुश्मनी की, जिया मरहूम ने मुल्क के साथ जो भी किया दुनिया से चला गया, अंजाम आपके सामने है, बड़ों बड़ों का अंजाम सामने है, बड़े बड़े बिल्ले और स्टार्स टिके कुछ नहीं करती, जब मशीयत यजदी नाराज होती है, रब्बे कायनात नाराज, अल्लाह रहम फरमाए, तो फिर सब उल्ट पुल्ट हो जाता है, फिर जहाज चिकना चूर हो जाता है, कुछ नहीं बचता, फिर कोई दुबई में पड़ा होता है, कोई जेल में पड़ा होता है, कोई कहीं पड़ा होता है, लेकिन आज वाला हुक्मरान पीछे नहीं देखता, वो आगे ही देखता है कि चल सो चल रहा है, सब कुछ मेरा हो जाए, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हुआ, मजदूर बहाल कर दिए गए, वापस ले आए गए और बहुत बुरा बुरा जो इरा था खत्म हुआ, लेकिन जो जुल्म कैप्टन एजाज हारून साहब के होते हुए सिंध गवर्नमेंट में हुआ वो तारीख में स्याह बाप से नहीं काले धब्बों से लिखा जाएगा, और फिर कैप्टन एजाज हारून मेरा प्रोग्राम सुन रहे होंगे, मैंने आपको अपने प्रोग्राम बाकमाल लोग में बुलाया था जब मैं मेरे बड़े मेरा मेरा बिलव चैनल रॉयल न्यूज पे जब मेरा प्रोग्राम दो प्रोग्राम थे मैंने आपको बुलाया था, आप नहीं आए थे, फिर जब आपने बड़ी कोशिश की कि किसी तरीके से, अच्छा आप गए तो बहुत हजीमत के साथ, आपके साथ बहुत बुरी हुई, आपने एयरलाइन के साथ जो हशर कर दिया, किसी दिन आपके साथ खुल के प्रोग्राम करूंगा, तमाम ग्रेट व्यूअर्स, चूंकि आज वो प्रोग्राम नहीं है, आज लेबर डे है और लेबर डे के साथ उसी हिसाब से मैं बात कर रहा हूं कि जो उसके बाद फिर बड़ी रुसवाई के साथ पीआई का मेहनत कश जीत गया, वो कोड शेयरिंग का ये हुआ वो हुआ क्या हुआ, क्या टर्किश एयरलाइन हमारे यहाँ नहीं आती, 15 एयरलाइनें हमारे यहाँ नहीं आती, क्या उन्होंने वहां से बंद करके हमारा जो लंदन से जहाज आ रहा है उसको पैसेंजर दे दिए, नो, सब ऐश कर रहे हैं, थोड़े से किराए से स्टार्ट करके आज वही लूटमार है, बल्कि मुझे
ये कहते हुए कोई आर नहीं, और ना मैं कोई घबरा रहा हूं कि मेरे पास मैसेज आए हैं, मुझे मैसेज आए हैं कि खुदा करा प्रॉम कीजिए इतिहाद एयरवेज यहां से पैसेंजर उठाती है और वहां अबू धाबी में हिंदू स्टाफ रखा हुआ है जो मुसलमानों से नफरत करता है और उनकी तजलील करता है, उनके कनेक्शन मिस कॉल हो जाते हैं और ख्वातीन ने मेरे साथ रब्ता किया, मेरे पास मेल्स मौजूद हैं, जो मेल पैसेंजर्स हैं उन्होंने रब्ता किया, तो बुरी बात है। लिहाजा कोई अपना बच्चा नहीं देता, कोई अपने बच्चे किसी को नहीं देता, तो हमने जो 70 साल में कमाई की अपने मुसाफिर किसको दे दें, क्यों दें? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन कैप्टन एजाज हारून ने फुल प्रॉम चलाया था। मुशरफ दौर में एक और प्रॉम इन्होंने सोचा चलाया, जो मैंने उसको स्पीच में, इनको याद होगा कि मैंने स्पीच में इन्होंने कहा था नया एयरपोर्ट बन रहा है, हम एयरपोर्ट पे टर्मिनल सर्विस शुरू करेंगे जो कॉन्ट्रैक्ट पे दे दिया जाएगा और फला सारा हो जाएगा। तो मैंने कहा क्या कप्तानों को भी कॉन्ट्रैक्ट पे, क्या पीए टर्मिनल सर्विस में कप्तान भी जाएंगे? तो कैप्टन एजाज हारून साहब ने कहा ओ तो नहीं जान गए, एंज नहीं हुंदा सर, आप बड़े रुस्वा होके गए और तारीख में जितना जुल्म कराची में मेहनत कशों पे आपने, मेहनत कश में क्या था, कोई ट्रैफिक से नहीं थे, फ्लाइट सर्विसेज से नहीं थी, हमारी कोलीग्स ग्राउंड सर्विसेज नहीं थी, इंजीनियरिंग से नहीं थी, फील्ड सर्विस तमाम उसमें कप्तान थे और इंजीनियर थे, बड़े बड़े हीरे जिनके सर फट गए, एयरलाइन तो कोड शेयरिंग में नहीं गई, आप निकल गए और आप के लिए पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ही, तमाम एयरलाइनों ने अपने जमीन नहीं कॉकपिट बंद कर दिए, आपको उतार दिया गया, फिर आप उसी एयरलाइन के साथ जाके कॉन्ट्रैक्ट पे मुलाजमत करते रहे जिसको आप कोड शेयरिंग में देना चाहते थे, लेकिन वो जो मेहनत कशों के साथ ज्यादती हुई, वो जुल्म हुआ, उसकी वजह से आपके का हश्र हो गया। सेकंड, मुझे ये भी कहने में कोई आर नहीं, फिर जब एक हिला उठा मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में कि हम प्राइवेटाइज करेंगे, हम नुकसान में जा रही है, अब ये करेंगे वो करेंगे, उस वक्त भी जो जुल्म हुआ, दो मेहनत कश या तीन मेहनत कश मार खाते खाते, ओ सुनो पीआईए के दोस्तों, ओ सुनो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का फ्लैग बुलंद करने वाले, इसके मौज मस्तियां करने वालों, आपके कुलीग्स ने कराची में जाम शहादत नोश किया और वो दौर था मियां मोहम्मद वाशिफ साहब का, जुल्म जुल्म होता है, समय लग गई। और लेकिन हुआ क्या, इसमें कोई ये नहीं कि मियां नवाज शरीफ साहब का चेहरा अच्छा है, फलाएं फलाएं, नो, जिसने भी जो जुल्म किया हम उसको तख्तेदार पे भी कहेंगे। क्या वहां हुकूमत सिंध ने नहीं जुल्म करवाया? क्या वो गोली कहां पंजाब से चली? आप बदनाम करते हैं, मॉडल टाउन वाक्या बहुत बड़ा वाक्या, बड़ा जुल्म हो गया। क्या इस्लामाबाद में एसपी को नहीं मारा गया? क्या धरनों में नहीं मारा गया? क्या मजदूरों को नहीं मारा गया? क्या डॉक्टरों को नहीं मारा गया? तो बेचारे मजदूर तो सारे हैं। लिहाजा कराची में जो शहीद हुए, हम आज के दिन अपने उन कुलीग्स को, वो ग्रेट जो लोग थे जो एयरलाइन बचाते बचाते अपनी जिंदगी ना बचा सकते, हम उनको सलाम पेश करते हैं। और आज चूंकि योमे मई है और हमने मई के बारे में और कहा है कि फिर ये इतना बदनाम दिन हो गया कि इसको जिस तरह कहते हैं ना बचाओ बचाओ बचाओ, तो इसको एक कोड मे डे के नाम पे एविएशन में भी एक सिंबॉलिक कोड दे दिया गया कि जब कप्तान साहब को कोई खुदा ना खास्ता अनअवॉइडेबल सिचुएशन से वो घिर जाते हैं, ट्रैप हो जाते हैं थंडरस्टॉर्म में, या और कोई व्हील्स नहीं खुल रहे होते, हाईजैकिंग का खुदा ना खास्ता कोई हादसा हो रहा होता है, तो फिर कॉन्फिडेंशियल कोड जो है मेडे, मेडे मैसेज कन्वे होता है जहां से भी वो गुजर रहे होते हैं, पासर बाई जहाज को चला जाता है जो सुन रहे होते हैं, और वहां की एविएशन भी जो है उसके टावर पे आवाज चली जाती है कि मुझे बचाया जाए। और ये दिन जो है आप देखिए ये कितना मलून दिन है। एनीवे वी प्रे, और हम बराबर दुख के शरीक हैं उन दोस्तों के जो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस को बचाते बचाते दुनिया से चले गए, और जो कराची में शहीद हो गए हमारे साथी पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के, उनको हम उनके लिए मगफरत की दुआ करते हैं। और जिन जिन लोगों ने लाठियां खाई, डंडे खाए, जो बेघर हो गए, जो नौकरी से निकाल दिए गए, आज के दिन हम उनको
डीएनएन की जानब से ये आपका मेजबान यकूब जावेद कम्याना और लाइफ पार्टनर ऑफ पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस और बिल्कुल अदनासा सहाफी उनको सलाम पेश करता है और उनकी अजमत को सलाम और पाकिस्तान में जो इस वक्त मेहनत कश काम कर रहे हैं उनसे दरखास्त है कि एक दफा आपको शेयर कराऊं। यूपीए का दौर था तो मैं लाहौर से उसका प्रेसिडेंट था और अकबर नसीरुद्दीन साहब अल्लाह उन्हें हयाती दे अगर वो हयात हैं यकीनन वो हयात होंगे वो बड़ा दलेर आदमी था वो प्रेसिडेंट थे यूपीए के मंत्री सदर थे तो यहाँ के लाहौर से एक ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी इंजीनियरिंग के करामत मुगल साहब अल्लाह उनको सेहत दे वो अस्थमा के मरीज हैं लेकिन बड़ा दलेर आदमी है उस बंदे ने सिर्फ जाके अकबर नसीरुद्दीन साहब को कहा अकबर साहब मेडिकल सेंटर बंद होने चाहिए मैं उनकी आवाज में कह रहा हूँ मेडिकल सेंटर बंद हो जाने चाहिए देने उन्होंने कहा मुगल क्या बकते हो जिन लोगों ने सहूलतें दिलवाई जिन मजदूरों ने ये सहूलतें पीआईए में दिलवाई उनको कोड़े मारे गए उनको कैद हुई जिन्होंने आपकी ये अय्याशी का सामान किया लाखों रुपए की टिकट आपके बच्चों को और मेडिकल की सहूलतें आपके तमाम खानदान को मौज मस्तियां ये जिन्होंने दिलवाई ये ऐसे नहीं वो तो उनको तो उल्टे लटका दिया गया वो उनको जेलें हुई और वो जिन्होंने ये जिन मजदूरों ने ये पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस में ये सहूलियात दिलवाई अकबर नसीरुद्दीन साहब ने करामत मुगल का बीट मार दिया उनका बाजा बजा दिया बेइज्जत कर दिया और पड़े मुझे आज तक मेरे सामने ये बात हुई है तो ये जो सहूलतें इनका ख्याल रखा करें इन इदारों का मेहनत कशो ख्याल रखा करो ये हैं तो आपकी मौज मस्तियां हैं लाखों रुपए के आपके ऊपर अखराजात आ जाते हैं कोई कैंसर के ऊपर तौबा नौज बिल्ला किसी दुश्मन के ऊपर भी ना पड़े आपका इलाज पीआईए करवाती है पीटीवी इदारे करवाते हैं तो इदारे में ये सहूलतें आपको किसी अदलिया ने नहीं दिलवाई किसी फौज ने नहीं दिलवाई हर इदारे की अपनी सहूलतें हैं फौज में अपनी सहूलतें हैं घर मिलता है वो अगर हिफाजत करते हैं सरहदों की तो उनको ये कौम कांधों पे बिठाती है अदलिया सारा सारा दिन अदालतों में केस सुनती हैं फैसले करती हैं तो मैं तो हैरान हो गया मेहनत कशो सुनो मेहनत कश तो सब हैं जजेस वकला सारा दिन हर किस्म का जो मेहनत करता है जो काम करता है वो मजदूर है मेहनत कश है लेकिन मुझे मैं सुन के हैरान हो गया मेरे पांव तले से जमीन नहीं ऊपर से आसमान भी खिसका कि जब मैं साबिक जस्टिस मैडम फखरुन्निसा खोखर साहिबा का इंटरव्यू कर रहा था तो उन्होंने मुझे कहा कमाना भाई मेरी 5-6 लाख पेंशन है मैं तो फिर आप सोच सकते होंगे कि मैंने मेरे हालत क्या हुई होगी खुदा करे और हो तो अदलिया जनाब चीफ जस्टिस इन मेहनत कशों के लिए मेहरबानी कर दें आप ही कुछ कर दें जो रिटायर्ड मुलाजमीन हैं वो पिस गए हैं कोई पेंशन नहीं है सैकड़ों में हैं हजारों में हैं आपका साया सलामत रहे आप चीफ जस्टिस पाकिस्तान हैं इसमें चूंकि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जिक्र करूंगा तो कहेंगे पता नहीं ऐसे ही लफाजी और कासलेसी कर रहा है लेकिन उनके यहाँ भी सहूलियात तो हैं पुलिस में भी अब माशाल्लाह बेहतर तनखाएं हो गई बाकी इदारों में भी बेहतर हो गई हैं लेकिन मैं तो अपने जो रिटायर्ड साथी हैं कोलीग्स हैं और जनाब एयर मास्टर साहब को भी गुजारिश करूंगा आपको अल्लाह तौफीक दे आप जहाज भी ले रहे हैं माशाल्लाह मुझे बड़ी खुशी हुई बल्कि मैंने आपसे कहा है कि ये जो आपको बैलेंस शीट ओवरनाइट दिखा रहे हैं कि मुनाफा ही मुनाफा जरा उन्हें देख लेना मैंने ये भी कहा था कि असद उमर साहब की तरह ना हो कि एंड जब मौजा ही मौजा उसके बाद ना ही पता लगे चीखा ही चीखा लिहाजा आप मेहरबानी करके आपने इन पे भरोसा नहीं करना आप कोई इंटरनेशनल ऑडिटर्स ले आइए आप बेशक अपने एयरफोर्स से ले आइए जो एक एक पैसे का हिसाब रखते हैं आप अगर 16-17 और ले आए हैं तो मेहरबानी करके इनमें से बेशक कुछ अगर रखना चाहें हम क्या कह सकते हैं अगर आप संभाल रहे हैं एयरलाइन 16-17 बंदों को लगा के और पुराने भी सीनियर्स आपके साथ बेहतर काम करना शुरू हो गए हैं क्योंकि कैप्टन के ऊपर तो असर पड़ता है जी
तो मैं ये गुजारिश करूंगा कि आप ऑडिटर्स जो हैं वो अपने साथ लाइए, और मैं और आपसे गुजारिश करूंगा क्योंकि आपके यहाँ तो सीधा सीधा कोर्ट मार्शल सिस्टम है, तो ये जो मजदूरों के साथ जुल्म हो रहा है, एक काम कर रहा है, एक निकम्मा है, मौज मस्ती कर रहा है, ये कोई डैमेज करने वालों को जरा थोड़ा सा उनको कड़ी कील गाइए। और ये बैलेंस शीट जो आपको दिखाई जा रही है कि जी एन ने पैसे हो गए, एंज पता लगे फुकरे जेब खाली, एंड पे आप जाने वाले, अल्लाह ना करे आप जाएं, अभी आप इधर रहें, काम करें, इसको संभालें, एयरलाइन को बनाएं, और आपके साथ जो टीम है यकीनन जो आप लेके आए होंगे, कोई रिश्तेदार तो लेके नहीं आए होंगे, लेकिन इतना हैवी स्क्वाड्रन लाने की इतनी जरूरत नहीं थी। यहाँ बड़े बड़े हीरे पड़े हुए हैं, बड़े बड़े डायमंड ऑफिसर्स पड़े हुए हैं जो कोने खदरों में लगा दिए गए हैं, और जो पनीरी, जो कप्तान की पनीरी है, ये कप्तान जो इस्लामाबाद में बैठे बनीगाला वाले नहीं, जो जिनका एजाज है वो उनकी अभी पौध जो है वो डोजियर आपको बना के देती है। लिहाजा मजदूर कुछ जो पॉलिसीज है उसको आप मेहरबानी करके निगेट करें और इन पे बड़ी नजर रखें, और किसी आपके लिए सब आपके बच्चे हैं, आप एयर मार्शल किसी चार जहाजों के नहीं थे, आप तमाम एयरफोर्स के एयर मार्शल थे, ठीक है, आपके पास सब आपके बच्चे थे, कोई पायलट सुन्नी था, कोई शिया था, कोई देवबंदी था, कोई जो भी था, लेकिन वो पायलट आप देखते थे वो पायलट है, आप देखते थे वो फ्लाइंग ऑफिसर है, आपने देखा एवीएम कोई भी हो सकता है। लिहाजा यहाँ ये एक जो आपने खुद महसूस किया है उस मेहरबानी, वो जो एक तअस्सुब का रंग है उसको खत्म कीजिए, और ये जो मजदूर हैं ये बड़ी मेहनत करते हैं। एयर मार्शल साहब आपको बता दूं, माइनस टेम्परेचर में ग्राउंड का जो अमला है वो बाहर खड़े होकर लोडिंग करवा रहा होता है। आप कभी सोचिए, आप जब जहाज लेके निकलते होंगे, सख्त तूफान, सख्त सर्दी, सख्त गर्मी, और आपके ऊपर अम्ब्रेला होगा, तो आपके इर्द गिर्द जो टेक्नीशियन से स्टाफ था, ग्राउंड स्टाफ आपके जहाज को काम कर रहा होता था, ठीक है, ये बेचारे ग्राउंड स्टाफ रुल गए। ये फ्लाइट क्रू जहाज में जाता है 7-8 घंटे, वो हमारी कुलीग्स फीमेल, वो उनको सांस नहीं होता, वो खिदमत कर रही होती है, सारी हड आराम नहीं है, सारे हड आराम नहीं है, बड़े बड़े हीरा बच्चियां और बच्चे हैं, वो बड़े तमीजदार हैं। अभी मुझे कल ही हमारे पब्लिक रिलेशन से एक मैसेज आया जिसमें हमारी एक कुलीग मजदूर, मेहनत का शेर होस्टस, वो भी मजदूर है ना, उसके लिए भी आज के लिए पैगाम है, कमेंडेबल कमेंट्स हैं कि वो हिना नास जो थी हमारी इस्लामाबाद की कुलीग, वो सर्व कर रही थी, वो किसी बूढ़ी अम्मा को, किसी ट्रैवलर को खुद वो खा नहीं सकती थी, सर्व कर रही थी, चमचे से तोड़ वोड़ को दे रही थी, वेल डन हुमा नास, थैंक यू। और मैं अपनी बड़ी ही काबिल एहतराम कुलीग मोहतरमा रेहाना कामरान साहिबा जो वहाँ यहाँ लाहौर में इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे प्रोटोकॉल सर्विसेज या CIP की इंचार्ज हैं, वो कमाल खातून हैं, उन्होंने वो मुझे शेयर करवाई, फिर इतने में मैंने उनसे कहा कि नाम भी दीजिए, शी वॉज वेरी काइंड, चूंकि अच्छा काम था, वो कोई गलत काम नहीं था, एंड थैंक यू वेरी मच रेहाना कामरान, यू आर डूइंग वेल। मैं एयर मार्शल साहब से गुजारिश करूंगा कि मलिक साहब ये खातून नहीं, इनके साथ और पाकिस्तान में जो बेहतरीन डिसेंट ऑफिसर्स हैं, इनके ऊपर कदगन लगा दी है कि ये इनकी एजुकेशन आई डोंट नो इंटरमीडिएट है, सो व्हाट। तो एयर मार्शल साहब आप भी तो इंटरमीडिएट करके, FSC करके, FA करके पायलट हुए थे ना, आर्मी एयरफोर्स तमाम फोर्सेज में बेसिक क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट, आपने फिर BA किया, BSc करवाया होगा, लिहाजा ये वन टाइम इनको मेहरबानी करें, जिनका कोई नहीं होता, जो चाय पीने पे नहीं जाती, जो दाएं बाएं नहीं जाती, वो बेचारी इज्जत और अपनी इज्जत को महफूज करके शराफत जिंदगी एक साइड पे गुजारती हैं, उन जैसी, इन जैसी रेहाना कामरान जैसी कई कुलीग जो हैं बेचारी कोने खदरे में बैठी हैं, इस तरह के और जो बेचारे शरीफ ऑफिसर्स हैं, वो फ्लाइट सर्विस में हो, वो ग्राउंड सर्विस में हो, वो इंजीनियरिंग में हो, वो कैटरिंग में हो, जो सीधे चलते हैं, जो डकैतियां नहीं करते, वो मजदूर हैं, मेहनत कश हैं, उनके ऊपर ध्यान दीजिए, ये दाएं बाएं घूम घुमा के, वो पंजाबी च कहते हैं मास्टर साहब अन्ना वंडे रेवड़ियां मुड़चोड़ अपने आंदे विच ही, आप चेक कर ले, मस्कत जाना है एक बंदे ने जाना है, दोहा जाना है एक बंदे ने जाना है, मैनचेस्टर जाना है एक बंदे ने जाना है, न्यूयॉर्क जाना है एक बंदे ने जाना है, लाहौर वापस आना है उसी ने आना है,
ये 5-7 बंदे ही पैदा हुए। तो मैं मोहतरम जनाब इजाज मजहर साहब से गुजारिश करूंगा कि ये भी आपके बच्चे हैं, ये मजदूर हैं। आपको याद होगा मैं स्टेशन मैनेजर गवादर था, ग्रुप 5, और आप 6-7 में थे। आपको अल्लाह ताला ने, आपका एक मसीहा बड़ा यार बादशाह कप्तान साहब ने आपको ऐसे उठाया, आप आनन फानन घूमते घुमाते अल्लाह ने आपको सीओ बनाया, सीओओ बना दिया। वेल डन, आई कंग्रेचुलेट यू। लेकिन इनका ख्याल रखें, ये इनको, ये जो हमारी ख्वातीन हैं, इनकी डोजियर बनाइए, इनके वेवर दीजिए एजुकेशन का। ये मजदूर हैं, ये बच्चे छोड़ के आती हैं, ये कोई बीमार है, किसके स्टंट पड़े हुए हैं, किसी की आंखें कमजोर हो गई हैं, ये यहीं दी है इन्होंने सारा कुछ, अपनी जवानी से एयरलाइन को दी है। तो आपने, आप खुद समझदार हैं, आज आपसे डायरेक्ट मुखातिब हूं एज ए फ्रेंड, इसलिए कि मुझे आपको याद होगा कि मैंने क्या किया और उसको छोड़ें। अगर अल्लाह ताला ने आपको आज इस मनसब पे पहुंचाया है, तो ये जो जिनका अल्लाह की जात के बाद कोई नहीं और आप लोग हैं, इनको आगे लाइए। ये 5-7 घुमाश फिरा के बंदे, उनको ना बिठाइए, इनको कहिए जाइए ग्वादर जाएं, इनको कहिए पसनी जाएं, इनको भेजिए क्वेटा। ये बाहर से आए, लंदन से आए, तो इधर मैनचेस्टर से आए टॉप के स्टेशन पे, न्यूयॉर्क से आए टॉप के स्टेशन पे, या फिर आपके हेड ऑफिस में बैठ गए और कोई, किसी को आपने केम बना दिया, किसी को कुछ बना दिया, किसी को फलाम दिया, और उसी टोकरी के आपने साथ अपने चूजे लगा दिए। नहीं, इन्हें बताइए कि एक गवादर भी है। जहाँ जब मैं स्टेशन मैनेजर बना था, तो 5 का स्टेशन मैनेजर और आप 6 और 7 में बैगेज सर्विस के मैनेजर थे। अल्लाह ने आपको अरूज दिया, आई एम वेरी हैप्पी। उस वक्त तो आप मुझे दोस्त कहते थे, इसलिए कि मैंने आपका हाथ पकड़ के कॉलम पढ़ा था जंजीरी अदल, और आपने मुझे कहा था, यू रिमेम्बर याज मदर साहब, जनाब सैयद एजाज मदर साहब, अल्लाह ने आपको बड़ा रुतबा दिया है। तो आपने कहा था कि क्या साहब तकरीर करो, कॉलम था जंजीरी अदल, और वो हिट हुआ, और मैंने कहा कि हम में से होने चाहिए, बाहर से आ जाते हैं। तो आपको रखा है ना, आप फोर्सेस थे, फोर्सेस थे, तो इनको भी कीजिए, इनका कुछ कीजिए। ये मजदूर लोग हैं, ये मेहनत कश हैं, इनका ख्याल रखिए। एक अच्छे बच्चे, बेचारा अच्छे घर से बच्चा, वेल बिहेव्ड सैयद जुल्कर्नैन, उसने, उसको आपने कॉर्नर पे लगा दिया। और आगा समी साहब, जो जीएनटीडी 4-5-7, आगा समी एहसान वाला साहब, रफीक साहब एंड 4-5 अदर पीपल, वो आपने जहां से भी कप्तान साहब ने उठाए, उनको प्रमोट किया, उनको जनरल मैनेजर बनाया। बाकी सबका कोई माई बाप नहीं है। तो आई वुड रिक्वेस्ट ऑनरेबल एयर मार्शल साहब और उनके जो कोर्स हैं, कि मेहरबानी करके, बड़ी नाइंसाफी है, बड़ी डिस्क्रिमिनेशन है। 3 ग्रुप से उठाया बच्चा, 4-5-6 चोरी के केस है, फाइलें पड़ी हुई हैं, फ्रॉड किया हुआ है, आपने उनको जनरल मैनेजर स्टेशन मैनेजर बना दिया। बताऊंगा आपको, फाइलें बोल सकता हूं, यहां फाइलें दिखा दूंगा, रेफरेंस दे दूंगा। मुझसे ज्यादा कौन जानता है इन मजदूरों को, क्या कर रहे हैं आप, इनका ख्याल रखिए। और बाकी इदारों में भी मेहनत कश जो हैं, उनका इदारों को ख्याल रखना चाहिए। मैं, बात बहुत लंबी होगी, और प्लीज राबता रखा कीजिए, जो जिनके साथ ज्यादती होती है, एयर मार्शल साहब लगे हुए हैं। मैं फिर दरख्वास्त करूंगा जनाब अरशद मलिक साहब से, कि इन मजदूरों का ख्याल रखिए, ये एयरलाइन बनाने वाले हैं, उजाड़ने वाले जो हैं वो इर्द गिर्द ही हैं आपके। करोड़ों रुपए की इंक्वायरियों, फ्रॉड की इंक्वायरियों वाले बंदे मौज कर रहे हैं, और इंक्वायरियों में लॉ डिपार्टमेंट, लीगल डिपार्टमेंट, नील नील नील। क्या वो अपने चहेते वकील करते हैं, वो पसंद का वकील करते हैं, उनको पैसे देते हैं? अब तो खैर वकील भी वहां से आ गए, एक बुखारी ज्यादा आ गए हैं, वो आप उनको कुछ पता नहीं, और वो के लाखों रुपए उनको चेक मिल जाया करेगा। कप्तान साहब, जनाबे मोहतरम कप्तान साहब, वजीर आजम, तुसी की कीता है, तुसी कहंदे सी कि मैं करांगा, एना नु एना कमां ते लाता जे। बुखारी साहब ने तो बड़ा एहसान किया अदलिया के ऊपर, एक खत लिखा एक डिक्टेटर को, सारी अदलिया जमीन बोस कर दी। आज वो पीए के कंसल्टेंट है, पीए के एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड है लाहौर में। अंदाजा करें, क्या अफसोस की बात है कि पीए के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एंड प्रेसिडेंट एयर मार्शल हैं, उनको अदालत ने बुलाया है
तो यहाँ के वकील साहब क्या कर रहे हैं, यहाँ के जाहिद भट्टू साहब आप माशाल्लाह यंग हैं, यू आर अ वेरी एंथुजियास्टिक ऑफिसर, एना नहीं बंदोबस्त कर सके कि आप अदालत को दरखास्त करें कि जनाब अगली तारीख पे आ जाएंगे। आपने कमाल कर दिया, उनके नॉन बेलेबल वारंट गिरफ्तारी करवा दिया, उसके बाद सेशन जज साहब ने मेहरबानी की, लेकिन ये क्या तमाशा है। यहाँ जो पब्लिक रिलेशन के जनरल मैनेजर मशहूद साहब जो हैं इंटरेक्शन में आ गए हैं, बड़े फास्ट इंटरेक्शन में आए हैं, बड़ी अपडेट इंफॉर्मेशन कर रहे हैं, ब्रांड मैनेजमेंट इज डूइंग वेल, बाकी फ्लाइटों के भी माशाल्लाह जो रेगुलरिटी है बेहतर हो रही है, जहाज आ जाएंगे। मेरा तो दिल इतना बड़ा हो गया कि 30 जहाज, वो 30 नहीं 5-7 ही आ जाएं, तो 5 बड़े सेक्टर आए, मजदूरों के चेहरों पर रौनक आ जाएगी, इनको बोनस मिला करेगा, ये मेहनत करेंगे, ये दिन रात एक कर देंगे। और डायरेक्टर ने क्या करना है सर, ये बंदा है जो धूप में लोडिंग करवा रहा है, ये लड़की है जो काउंटरों पे रोजा भी काउंटर पे खजूर के साथ खोलती है, आई एम ए विटनेस टू इट, मैं इसका हिस्सा रहा हूं। ये बेचारे तो काउंटर पे रोजा खोलते हैं, ये बच्चियां काउंटर पे नमाज काउंटर के पीछे जानमाज रखे होते हैं, फ्लाइट सर्विस में कुलीग्स के छाले पड़े हुए हैं, डांट सुन रहे हैं, इंजीनियरिंग में मेहरबानी करके आप इंसाफ का तराजू पकड़ लीजिए, लेकिन जो इंसाफ बाहर वाला वो नहीं, आप अंदर खुद इंट्री कर दीजिए, री इंट्री कीजिए, बल्कि मैं गुजारिश करूंगा कि ये जो बाहर भेजे गए बंदे, ये जो बंदियां बाहर गई हैं, इनको प्लीज आई वुड रिक्वेस्ट कि आप खुद बैठिए, इनको उठा दीजिए, मैं यहां से लाइव आपको बताऊंगा, कहना सवाल है पूछो, जो अगर आ जाए तो मुझे आप सजा दे दीजिए, ये जो स्टेशन मैनेजर गए हैं इनको पूछिए, मैं यहां से आपको लाइव पूछूंगा कि ये 4 सवाल आपको लिख के दे देता हूं, इन्हें कहें जवाब दें। कमाल हो गई, अब बेचारे जो जवाब देने वाले हैं वो यहाँ रुल रहे हैं, वो यहाँ सड़ रहे हैं, वो कहते जी उन्होंने कोई सनद कोई नहीं आगे, और उनके पास, अच्छा फ्रॉडियों के पास फ्रॉड की सनद है, करोड़ों रुपए की इंक्वायरियां पड़ी हुई हैं, सर इनका फैसला कीजिए और इन मजदूरों का ख्याल रखिए, ये एयरलाइन को फिर आसमान पे ले जाएंगे। और इसके बाद द ग्रेट व्यूअर्स मे डे के हवाले से बहुत लंबा प्रोग्राम हो गया, पीआईए के मेहनत कशो अपना ख्याल रखो, आपको एक सरबरा मिला है, मैं उनके कोई सेरे नहीं गाऊंगा, क्योंकि बड़े आए बड़े चले गए, लेकिन एयरफोर्स में उनकी बड़ी एक नेक नामी थी, उनको अगर लगाया गया है तो लगे हुए हैं, लेकिन मैं उनसे बार बार कह रहा हूं कि मलक साहब जागते रहना, अपने इर्द गिर्द 4-5 बंदे इना तेना रहना, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। नेक्स्ट प्रोग्राम में अभी हम चूंकि साहिवाल गए हुए थे, वहां पूरे साहिवाल डिवीजन की विजिट थी, जहां बल्कि आईजी पंजाब से आई एम जस्ट रेजिंग आईजी पंजाब कैप्टन आरफ नवाज साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने पिछले टेन्योर में जब आप पहले आईजी थे तो आपने मुझे इज्जत बख्शी और अपने ऑफिस में बुलाया, बड़ी इज्जत दी, आपके स्टाफ अफसर आपके असिस्टेंट डायरेक्टर जमील भट्ट साहब ने कोऑर्डिनेट किया था, थैंक यू वेरी मच जमील भट्ट साहब, दोबारा फिर इंशाल्लाह मुलाकात का प्रोग्राम बना रहे हैं। लेकिन मुझे इंतहाई अफसोस है कि साहिवाल में जो सोशल मीडिया पे एक साहिवाल का पेज है उस पे बच्चे बड़ी तारीफें करते हैं, मेरा साहिवाल होम टाउन है, मैं अब तो लाहौर में 41 ईयर से लाहौर में हूँ, लेकिन जीना मरना तो अपनी मट्टी के साथ होता है ना, जिस तरह पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के साथ है। तो आईजी साहब मैं जमील भट्ट साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, मैं आपके ऑफिस का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जब मैं साहिवाल में प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग के सिलसिले में और अपने वालदैन की कब्रों पे जाके कंडोलेंस के लिए गया हुआ था, तो जब डीपीएस जो फ्री टाउन साहिल के साहिवाल के साथ है और जेल साहिवाल की बदनामी जमाना जेल के मुतसिल मेडिकल यूनिवर्सिटी जो बनाई है, कॉलेज बनाया है, सलूट टू शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, बड़ी बात है, मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि एक हसीनो जमील गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल जिसमें पढ़ने का मुझे शर्फ हासिल है, वही साहिवाल की बस्ती में वहां मेडिकल कॉलेज, वंडरफुल। मैं जब उसके आगे से गुजर रहा था, सुबह हम वहां से गुजर रहे थे, तो आगे से स्टूडेंट्स की रैली आ रही थी, हल्ला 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 गुल्ला कर रहे थे, बहुत बड़ी डेमो कर रहे थे, वो नीली यूनिफॉर्म्स में मलबूस थे, आई डोंट नो वो किसी सरकारी स्कूल की यूनिफॉर्म थी किसी टेक्निकल की यूनिफॉर्म थी, उस वक्त हम बड़ी मुश्किल से उनसे बच बचा के चले गए। 2-3 घंटे के बाद जनाबे कैप्टन आरफ नवाज साहब आईजी पंजाब आरपीओ साहिवाल, मुझे इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है
कि जब हम 2-3 घंटे के बाद वापस आए थे, वो कोई हाफली रफली हाफ फरलांग का टोटा जो था, वो जो डेमोस्ट्रेटर्स थे, एजिटेटर स्टूडेंट थे, वो जाके डीपीएस साहिवाल के सामने, उन्होंने रोड ब्लॉक की हुई थी, फायरिंग हो रही थी। इट वॉज परस्यूम के, और शिवरात के पटाखे तो नहीं हो सकते, वो इस कदर बुरी फायरिंग थी, ट्रैफिक रुकी हुई थी, बुरा हाल था, और डीपीएस के जस्ट ऑपोजिट तमाम सड़क ब्लॉक थी, ट्रैफिक रुकी हुई थी। थैंक्स गॉड, मेरी टेलीपैथी तेज थी, मैंने अपने कजन को और अपनी, मेरे साथ कैमरामैन वगैरह थे, उनको कहा 40 रहने दो, बदनामी पहले साहिवाल की सीटीडी ने जलील कर दिया है, और कभी कोई ना कोई खबर मिलती है तो हम मैं कॉल करता हूं। लेकिन चूंकि वहां पुलिस का दूर दूर तक कोई निशान नहीं था, असातजा सहमे हुए थे, गाड़ियां सहमी हुई थी, छुट्टी होने वाली थी, और उन्होंने डीपीएस का घेराव किया हुआ था, डीपीएस गेट का, डीपीएस स्कूल साहिब फ्री टाउन साहिवाल पे जो मुतसिल है, और उसका घेराव किया हुआ था, वहां फायरिंग हो रही थी, एंड देर वॉज नो पुलिस, पुलिस का कोई नामो निशान, किसी का भी कुछ नहीं था। एनीवे हमने बड़ी मुश्किल से, चूंकि हमारी गाड़ी पीछे थी, तो आईजी साहब, चीफ सेक्रेटरी पंजाब और जनाब बुजदार साहब, दुख की बात है, अब पता चलता है कि साहिवाल में क्यों जुल्म हो गया। साफ सुथरा शहर था, डिप्टी कमिश्नर साहब कमाल अच्छा काम कर रहे हैं, मैंने देखा नीट एंड क्लीन, कोई गार्बेज नहीं, कोई कूड़ा नहीं। वो एसी शायद कोई खातून है, वो भी मेहनत कर रही थी। मैं कब्रिस्तान अपने वालदैन के कब्रों पे गया, फ्री टाउन साहिवाल इर्द गिर्द ठीक था, कोई कोने पे कब्जा ग्रुप ने कब्जा किया हुआ है साइट पे, उसने विकेट कराया है, जो बिल्कुल साथ वाला, वो दुबई की फैमिली है, उन्होंने पूरा प्लॉट घेरा हुआ था, एडमिनिस्ट्रेशन ने छुड़ाया है, अब भी वहां एक दिया सा जलता रहता है, वहीं दफन हो जाना है, वो बात की बात है। लेकिन वो जो बदमाशी और गुंडागर्दी हो रही थी, कोई शख्स नहीं था, वो बड़े बेचारे भाग रहे थे, जान बचा रहे थे, गाड़ियां वापस मोड़ रहे थे। देन मैंने फौरी तौर पे आईजी पंजाब के स्टाफ अफसर को फोन किया, जनाबे जमील भट्ट साहब को। जमील भट्ट साहब ने भी बेचारे पता नहीं किस फंसे होंगे, हर वक्त फौरी एक्शन लेते हैं। मैं उनको कहने लगे, सर ओ तुसी साहिवाल जे, सर तुसी 15 नु कॉल। मैं क्या 15 नु तो करनी होती, तो तुहानू की कहना सी। मैंने, वो मेरे बड़े स्वीट दोस्त हैं, इजहारे नाराजगी जब किया तो उन्होंने, ही वॉज वेरी काइंड, उसी वक्त आईजी ऑफिस हरकत में आया और साहिवाल पुलिस हरकत में आई, कि वहां कोई पुरसाने हाल नहीं था, और मुझे मजबूरन आईजी पंजाब को कॉल करना पड़ा, और प्लीज साहिवाल की पुलिस जो है उसको एक्टिव बनाना चाहिए, एक्टिव, ऐसा ना हो कि कादराबाद में मासूम लोगों को मार दें, जहां हिफाजत करनी है वहां कुछ भी नहीं। एंड आई स्ट्रॉन्गली कंडेम द एटीट्यूड ऑफ दैट कंसर्न SHO, जो एक्शन की बजाय वो जो पकड़ धकड़ की हुई थी, उनको मेरे नंबर दे दिए थे। एनीवे टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, और बहुत सारा ख्याल रखिए। अगला प्रोग्राम आ रहा है, जरिए तरक्या थी बैंक के ऊपर, क्योंकि हमने पूरे पाकिस्तान वो साइबर डिवीजन का विजिट किया है। चीफ मिनिस्टर साहब, जनाब बुज़दार साहब, बड़ा नुकसान हुआ है, बड़ा जुल्म हुआ है, दौरा कीजिए, देखिए, क्योंकि जनाबे मियाँ नवाज शरीफ साहब ने नो डाउट सड़कों का बहुत अच्छा हाल, इट्स वेरी नाइस, बड़ी रोड्स अच्छी हैं, मैं सारा घूम के आया हूँ, साहिवाल शहर में बड़ी डेवलपमेंट हुई है, तरक्की हुई है, साफ सुथरा है, आप भी कर रहे हैं। लेकिन कमाल बात है, वजीरे खुराक किसको बनाया, बिलाल यासीन को, जिनको बलवान फैमिली तो ने खुराक साई लाहौर के होटलों के अलावा, उनको क्या पता कि गंदम क्या चीज होती है, सिट्टा क्या चीज होता है, उकाड़े का किसान का क्या हाल है, रिनारे का किसान का क्या हाल है, कमे में क्या बीत रही है, इस्लामपुर गांव में क्या बीत रही है, हद हो गई। दूसरे वजीरे खुराक बना दिया, अल्लाह के फजल के मलक नदीम कामराम साहब, जिनका कोई दूर दूर तक तल्लक नहीं है, यहाँ कोई खौफे खुदा करे, आप भी आपका वजीरे खुराक विजिट करें, जाके देखें गंदम का बुरा हाल है, बागात के बागात उजड़ गए हैं, मासूम किसान मेरे सामने, मैं जब अपने आबाई कब्रिस्तान में अपने दादा की कब्र पे मौजा कमा गया, तो रास्ते में एक मासूम किसान जिसके कब्रिस्तान के पास कमा गांव के साथ कब्र, वो कब्रिस्तान के साथ ही जमीन थी, मैंने उनका विदाउट कैमरा ऑफ कैमरा इंटरव्यू किया, तो पसीने से शराबूर था, और उसकी एक 12-14 साल की बच्ची भी गंदम कटवा रही थी। क्या किस नए पाकिस्तान की और कायद के पाकिस्तान की बात कर रहा हूं। उस बच्ची के पढ़ने के दिन थे, मैंने बुलाया तो बच्ची पसीने से शराबूर, 40-41 टेम्परेचर, गांव बुरा हाल,
और उसकी आंखों में आंसू। मैं साहिवाल के करीब से जब गुजरा, वो जहाँ छावनी है, तो वहां गंदम जल चुकी थी, काली स्याह हो चुकी थी, बुरा हाल हो गया था। तो जनाबे बुज़दार, वज़ीरे आला पंजाब, जब तक हैं आपको, जब तक आपका इकतदार लिखा हुआ है, कोई नहीं निकाल सकता। वो एनजी ने आज गया थे, कल गया थे, एनजी गया थे, ओके आप काम करें, नया आ जाएगा, क्या कर लेगा। वो कहते हैं रिस्पेक्ट योर बॉस, मे बी नेक्स्ट वन वुड बी फर्स्ट। वो गरीब का बाल अगर वजीर आला बन गया, क्यों दे पिछे लग गए जे, ना वो साड़ा रिश्तेदार है। लेकिन बुजदार साहब चंगे काम का है, प्लास्टिक वाले बैग आता, तुझे अच्छा काम किया, लेकिन इस पे लेबर मर जाएगी, मजदूर मर जाएगा, उसका कोई ऑल्टरनेट सोचिए, कोई जुर्माना लगा दीजिए, कोई और सिलसिला कीजिए, मोहल्ले में इंस्पेक्शन टीमें लगा दें, एनीवे गुड स्टेप, लेकिन इससे इंडस्ट्री बंद हो जाएगी, तबाह बर्बाद हो जाएगा। वो छोटा छोटा मजदूर है जो बनाता है, जो हम जरिए तरक्याती बैंक के ऊपर प्रोग्राम करेंगे, मुझे हमें बहुत शिकायत मिली हैं, और मैं उन्होंने बुरा हाल कर रखा है। मैं जो जो जरिए तरक्याती बैंक के साहिवाल उकाड़ा डिस्ट्रिक्ट के इनके जो SVP साहब हैं, उन शाम सुखेरा साहब हैं, उनसे कोशिश करेंगे कि उनसे रब्ता करें, उनसे पूछें क्या मसाइल हैं, क्योंकि फसलों का बहुत नुकसान हो गया, बुरा हाल हो गया, और वो लोगों को तंग कर रहे हैं। फिर कोई एक कहीं होटल शोटल है, किसी गेस्ट हाउस टाइप है या रेस्ट हाउस टाइप है, वहां उनका उठना बैठना है, कोई लोन दिया हुआ है हमारे पास, चूंकि अभी तफसील हम उसको सिगराज में रखे हुए हैं, पहले हम उनसे बात करेंगे, अच्छी फैमिली से हैं, उनसे पूछेंगे कि क्या मसले मसाइल हैं, देन वी विल टॉक टू प्रेसिडेंट ऑफ जरिए तरक्याती बैंक, और उन्हें कहेंगे कि मजदूरों का, किसानों का, मेहनत कशों का ख्याल रखें। अगले पर स्टनिंग स्टोरीज आ रही हैं। मेजबान यकूब जावेद कमियाना को इजाजत दीजिए, और DNN के स्मॉल सी टीम को इजाजत दीजिए। रमजान शरीफ आ रहा है, और कांग्रेचुलेशन टू पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस, वो दैट बॉडी जिन्होंने एक कट मारा है किरायों में, और 250 पाउंड में तो यार जूता नहीं आता। आप 250 पाउंड में लंदन से पाकिस्तान और वापस लेके जाएंगे रोजों में, आप यानी सबने छुरे और कुल्हाड़ियां पकड़ी हुई हैं, एक सिर्फ वाहक पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन इदारा है जिसने कहा नहीं, पाकिस्तानियों घर आओ, अपने बच्चों को मिलो, बूढ़े वालदैन को मिलो, और रोजे यहां रखो। ये वो मजदूर है जो आपके लिए कमा के लाता है। तो वेल डन पिया, ये आपने बहुत अच्छे जो ये कट मारा है किराए में। आई सल्यूट टू द टीम ऑफ PIA एंड स्पेशली थैंक्स टू एयर मार्शल मलक साहब। कीप वॉचिंग DNN, अगले प्रोग्राम तक आइए मिलके दुआ करें कि ये रमजान में जो रमजान को, रमजान के रोजादारों के लिए मैदाने मैशर बन जाते हैं, उनके ऊपर कुल्हाड़ा चलाते हैं, छुरी चला देते हैं, महंगाई कर देते हैं, उनको अल्लाह हिदायत दे। या फिर आपने अक्सर देखा देखा होगा कि जो दोधी पानी डालता है, मैंने देखा कि उसका ड्रम उल्टा हुआ है, 2.5 मन का दूध उल्टा होता है, और कभी कभार तो सुनते हैं जी मेरी मज मर गई, और भाई जब पानी डालोगे तो ऊपर भी एक बैठा हुआ है। तो आपने जो जो महंगाई के जो तूफान बपा करने वाले डकैत हैं, या लाहौर में डिप्टी कमिश्नर साहब एक्टिव हैं, लगी रहती हैं, लेकिन जो भी लिस्ट छापी जा रही है वो फ्रॉड है, प्राइस लिस्ट इज फ्रॉड, टोटल झूठ, बिल्कुल। अब क्या कह सकते हैं, अब हर वक्त तो हम उनको साथ लेकर नहीं चल सकते। लिहाजा रमजान खोरो, जो रमजान में महंगाई करने वाले हराम खोरो, अल्लाह से डरो, और देखो 250 पाउंड पे टिकट कर दिए PIA ने, उसकी तकलीद करो, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, और हमें दुआओं में याद रखिए। Thank you.